Election Counseling Center Samba, West Siang District, Arunachal Pradesh, inaugurated by Sri Amur Mahade Desi Samba, as a chief guest in presence of Dr. Tony Kanchan Bano Siang as a special guest and senior public leader on 8 October 2024, organized by Bethlehem Prayer and Fasting Home Ministry, Bipin Karba. Pastor Dr. Karsu Karko, MD, Mr. Jumba, Kato, member. Counseling. यहाँ पे भी काउंसलिंग होगा? हाँ, यहाँ पे भी काउंसलिंग होगा एंड कंसल्टेशन के लिए जैसे पेरेंट्स लोग आएगा कंसल्टेशन और यहाँ क्लासरूम काउंसलिंग अभी तक कितना मेंबर्स अभी चार पाँच We have Sri Tamoriba ADC of Kamba West Siang District. तो सबसे पहले सर आपको आलोनी स्टूडियो में स्वागत करते हैं. Thank you. And sir, we'd like to hear some words regarding today's the Addiction Counseling Center program, how it went, and what you wanna say about it. Actually, this is a recovery center. I have asked the management here also to correct the name. It is a recovery center. First of all, it will be known as the recovery center. In addition to that, they will do some counseling on de-addiction also. Basically, it is a recovery center. And this recovery center is such a place where our people, those who come out from the rehab centers, they will be guided and mentored, and they'll be amongst themselves. They'll be helping each other to remain intact without relapsing, which is very important and which was not available at Kamba till now. At Alo we have under Mother's Vision, but then at Kamba we did not have, as we have heard that there are many people who are addict as on date, and they go for the addiction, but after the addiction, after coming out from the rehab centers, people used to relapse. To get away from these relapsing sessions, many of the people, they used to relapse. To come overcome this thing, we are establishing this recovery center as per the advice and suggestions of Mother's Vision. Last time we had a drugs awareness program here at Kamba, they have suggested this. And accordingly, as we felt that this is a required, this is felt need, so we have established it. And today we are seeing this center here. We are hopeful and we are expecting that this center will really do good job and help the people, those who come out from the rehab centers, not to relapse. Okay, thank you, sir. And lastly, any message to the senior citizen of Kamba and youth? Yes, of course. Every one of us, we are aware that today addiction, especially drugs, alcohol, and any other addiction, whichever is there in our society, it is eroding our society. Hamare samaj ko khokhla kar raha hai. Munukya society am hilo ajega pa kumado ba pima pamado ba niri kumado ba rinam hige addiction hige rigdu rin ma addiction am chin munu de addiction center lo rehab center lo senda ome am gm rikala kuchin bokka nengkur dola relapse yudu ko am relapse rimado ba hakne recovery center gunu majib tor kardu jaruri du am recovery center am hilo kamba gunu molik pan ma hegem ne gunu ka society e
Kamba area oke bit bot ngunu ke acha bo naru anabo youth student government servant naru ka room hila ka gurla gemne center am alive ran mo bolo allo ko jam kamba area oke ngunu ka duwa wa ngunu abira wa addiction lo retela addiction center lo inla addiction center lo rehab center lo inla इनते कुला रिलैप्स को मत होबे रिलैप्स रेकुम डिएडिक्शन सेंटर ले दिन मुरकम पोर्चाला टाइम हम बोलो किला 2 3 मंथ्स साल साल लो दूना चिन रिलैप्स हो जाने से सब बेकार हो जाता है एम रेकुम आद वे हिग रिकवरी सेंटर मुन मदुना के न हिम नारु है कादुम तो का इंटरफेयर ला हो गुनु आग मे नाम बे बा अदरवाइज बे रिथम आबे वेस्टेड इंटरेस्ट का तुम आबे नरु आके ना कहना जितना सकता है जैसे सकता है इन सेंटर में उन्होंने कहा गुड़ला झुका अल्ले भी इसको पनपने देना है ताकि आने वाला दिन में ये सेंटर अच्छा से हम लोग का यहाँ का जितना भी डिएडिक्शन सेंटर से वापस आता है उनको अच्छा से हैंड होल्डिंग करके रिलैप्स नहीं करके जिंदगी आगे जीने के लिए वो रास्ता दिखाने का काबिल ये सेंटर को हम लोग रखना है। कि इतना इम्पोर्टेंट और एक नोबल कॉज है जिसको यहाँ पे स्टार्ट किया गया है। और सबसे जरूरी चीज जो ये है कि स्पेशली जब आप देखेंगे कि जो एडिक्शंस है वो 18-25 इयर्स के एज के जो यंग पॉपुलेशन है उसमें सबसे ज्यादा हो रहा है और वही हमारी जो पॉपुलेशन है जो सबसे प्रोडक्टिव एज में है, तो कहीं ना कहीं वो मिसगाइड हो रहे हैं और एडिक्शंस के शिकार हो रहे हैं। तो अगर वो डी एडिक्शन सेंटर में जा रहे हैं और फिर वहां से वापस आने के बाद भी अगर वो रिलैप्स हो जा रहा है तो उसको कम करने के लिए रिकवरी बहुत जरूरी है कि हम यहाँ से उनको फिर प्रोडक्टिव जो पॉपुलेशंस हैं उनको प्रोडक्टिव कैसे किया जाए, किस तरीके से उनको क्लासेस के थ्रू स्किल्स के थ्रू हम फिर से कैसे उनको वापस मुख्यधारा में लेकर आए और किस तरीके से उनको एक जो डेवलपमेंट की दिशा में आगे लेकर जाए, तो उसके दिशा में मुझे लगता है ये सेंटर एक अच्छा प्रयास है। और स्पेशली कांबा जैसे जो आलो से थोड़ा दूर हो जाता है रिमोट हो जाता है, तो ऐसे ऐसे जगह पर मुझे लग रहा है कि ये एक बेहतर प्रयास है। एंड बी ऑल मतलब जो भी कांबा के लोग हैं जो सीनियर सिटीजन हैं गांव बुरा है जो भी लोग हैं उनको मिलकर इसको एक पॉजिटिव इनिशिएटिव के रूप में देखना चाहिए और हमें साथ मिलकर इसको सक्सेसफुली कंडक्ट करने का प्रयास करना चाहिए। थैंक यू। हेलो माई सेल्फ इज डॉक्टर पेमिन कामके दानो सियांग डिस्ट्रिक्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू गिव अ वेरी बिग थैंक्स टू द एडीसी कांबा फॉर ओपनिंग दिस रिकवरी सेंटर हियर एट कांबा। दिस विल बी द फर्स्ट हियर एट कांबा। तो आजकल मैंने ये आजकल का बच्चा लोग जो भी ड्रग एडिक्ट है जो रिहैब से बाहर आ चुका है ये सेंटर में आपको रिकवरी के लिए आपको क्लास देंगे आपको काउंसलिंग करेंगे। सो आई रिक्वेस्ट जो कांबा सर्कल के जितने भी बच्चा जो है जो भी हो कांबा हो या जो जहाँ भी हो जो रिहैब से जो निकला है ये सेंटर पर आ जाइए और अपना रिकवरी काउंसलिंग जिसे भी ले लीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंक यू कहना चाहूँगा आलो से आया आलो न्यूज़ टुडे मीडिया टीम को। एंड मेरा नाम बताना चाहूँगा पास्टर होक्तो करसु MD बेथलेहम प्रेयर एंड पासिंग होम मिनिस्ट्री। और आज ये हम लोगों का रिकवरी क्लब कम डी एडिक्शन काउंसलिंग सेंटर कांबा जो हमारा ADC सर एज ए चीफ गेस्ट आया है और डॉक्टर पमिन कंक दानो सियांग स्पेशल गेस्ट का तौर पर आकर ये हम लोगों का सेंटर को इनोग्रेट कर दिया है। आज मैं इस मीडिया के जरिए मैं पब्लिक को ये बताना चाहता हूँ जो हम लोगों का ये जो रिकवरी क्लब कम डी एडिक्शन काउंसलिंग सेंटर जो खोलने का मेन हम लोग का एम एंड ऑब्जेक्टिव को बताना चाहूँगा। अभी बहुत सारा लड़का रिकवरी एडिक्शन सेंटर से आता है रिहैब से आता है आकर अपना रिकवरी को लंबा चलाने के लिए आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकता है। और टाइम टू टाइम जो लड़का क्लासेज जा रहा है जो एडिक में पढ़ा है कॉलेज चल रहा है जिसका कारण वो अपना टाइम को अनमैनेजेबल हो रहा है उसके लिए ताकि वो अपना क्लासेस को भी करेगा और यहाँ भी अपना रिकवरी को आगे बढ़ाने के लिए काउंसलिंग को लेने के लिए रेगुलर हम लोगों का क्लास होगा। एवरी सेकेंड सैटरडे संडे को क्लोज होगा और बाकी टाइम में हम लोग रेगुलर इनपुट क्लास को जितने भी हमारा भाई है जो एडिक्ट में है जो उन सभी को हम लोग रेगुलर क्लास देगा। और मैं एक कहना चाहूँगा मेरा ये पब्लिक को जितना मेरे स्पेशली कांबा सर्कल का पब्लिक को कि आप सभी हम लोगों के साथ कोऑपरेट कीजिए क्योंकि
क्योंकि अभी सोसाइटी में हर एक कोना कोना में हर एक फैमिली जो एडिक्शन में है, हर फैमिली जो सफ़र हो रहा है, उन सभी को हम सभी बताना चाहेगा। मेरा टीम जो मेरा टीम में मेरा साथ है जुम्बा कातो, जो खुद एक रिकवरिंग एडिक्ट है, जो यहाँ पर एज ए मेंटर मेरा साथ काम करेगा इस सेंटर में, और इस सेंटर को आगे बढ़ाने में कम्बा एडीसी सर का, यहाँ पर आप जितना भी यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा टेबल्स चेयर और यहाँ पर जितना भी ये इसको बनाने में जितना किया है, इस पर पूरा कम्बा एडीसी सर का इसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। सर को थैंक यू हमारा टीम का तरफ से, हमारा सेंटर का तरफ से दिल से हम धन्यवाद कहना चाहूँगा। एंड लास्टली हम ये बोलना चाहेगा कि कम्बा का जितना भी पेरेंट्स है जिसका बच्चा आज तक एडिक्ट में नहीं है, अब भी आपका बच्चा को यहाँ पर काउंसलिंग के लिए भेजिए, ताकि वो आने वाला इस तरह का प्रॉब्लम से बचने के लिए, आने वाला समय में इस नशा से बचने के लिए। और पेरेंट्स लोगों को भी मैं स्पेशली रिक्वेस्ट करना चाहेगा, आप भी आकर नशा से कुछ भी रिलेट रिगार्डिंग जो भी एडिक्शन है, तो हम लोगों का ऑफिस में आप आइए, टाइम टेबल यहाँ पर लिख के रखा है, आप सभी टाइम में आइए, ताकि इसका द्वारा हम अपना सोसाइटी को समाज को बचा सके। मैं इतना मेरा गया, थैंक यू।